केरला में एक टेम्पल है जिसका नाम है पद्मनाभ स्वामी टेम्पल। मंदिर की मिस्ट्री इनके दरवाजों में है। मंदिर में बहुत सारे डोर्स हैं जो खोले जा चुके हैं और इसमें बहुत सारी ज्वेलरीज अलग अलग टाइम के और एंशिएंट कॉइन्स भी मिले हैं। लेकिन इनमें एक डोर है जिसका नाम है कलारा डोर। बहुत मिस्टीरियस डोर है। दो स्लाइड्स हैं डोर में, दोनों में सांप बने हुए हैं जिनका मुंह एक दूसरे के सामने है। खासियत बात यह है कि इसमें कोई ताला नहीं है और ना ही इसमें कोई होल है जिसमें हम चाबी डाल के इसको खोल सके। कुछ लोग का मानना है कि इसमें पूरी दुनिया की अथाह दौलत है और इसको खोल दिया जाए तो दुनिया का सबसे अमीर देश बन जाएंगे हम। बहुत सारे लोग का ये भी मानना है कि वो दरवाजा खुलेगा तो बहुत ज्यादा आपदाएं विपदाएं आएंगी और जब भी ऐसा करने की कोशिश की गई है नेचुरल डिजास्टर देखा गया है। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि जब हम उसमें कान लगा के सुनते हैं तो हमें समुद्र की लहरें सुनाई देती हैं। पता नहीं, लेकिन कुछ रीजन से सुप्रीम कोर्ट ने इस दरवाजे को खोलने से मनाही लगा रखी।